बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची नुआ अपडेट। आगामी 24 घंटे बढ़िबो तापमात्रा, कमिबो शीत, प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। आगामी 3 दिन पर्यंत राज्य में घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा नहीं संभावना। पानीपाग विभाग सतर्क सूचना। आउ सेपटे श्रीलंका मारी आसुची सामुद्रिक झड़ बा बात्या। आगामी 2 दिन पर पागरे परिवर्तन होगा सह राज्य में बढ़िबो तापमात्रा, शीत कमिबो। पुणी नुआ वर्षरू बढ़िबो शीत। हेलो फ्रेंड्स, मु शक्ति आपन देखुचंती आजिर ताजा खबर। तेबे याकु नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु। जदि पारछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु। आ जदि आपन माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे अवपात प्रभाव रे राज्य रे बढ़िबो शीत। 24 घंटा पर कमिबो शीत। बंगोपसागर सक्रिय अवपात प्रभाव में शुष्क और ठंडा उत्तरा वायु प्रभावित होउथारु राज्यर विभिन्न स्थान में रातिर तापमात्रा तलक खसवा सह बढ़ी शीत, हाड़ थरुची। तेज आसंता 24 घंटा पर रातिर तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री जाए वृद्धि होवार संभावना आकलन करिछि आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र। तेज सूचना देउछंती आंचलिक पानीपाग विज्ञान निर्देशक HR विश्वास। बंगोपसागर सक्रिय रही अवपात जार प्रभाव में शुष्क और ठंडा उत्तरा वायु प्रभावित होइथारु राज्यर विभिन्न स्थान में रातिर तापमात्रा तलक खसवा सह शीत बढ़ी। तेबे आसंता 24 घंटा पर रातिर तापमात्रा राज्यर अनेक स्थान में 2 ରୁ 3 डिग्री जाए वृद्धि होवार संभावना आकलन करिछि पानीपाग विभाग। तेबे पानीपाग विभाग को मिलिଥିବା सूचना अनुसार कंधमाल जी उदयगिरी रे सबुठारु तापमात्रा 5 डिग्री एवं कोरापुटर सिमिलीगुड़ा ठारे रातिर तापमात्रा 5.5 डिग्री रेकर्ड कर जाइछे। सेहिभଳି टोन सिटी भुवनेश्वर एवं कटक रे 14 डिग्री रातिर तापमात्रा रेकर्ड कर जाइछे। एथिस आगामी 24 घंटा जाए रातिर तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन होबार संभावना थिबा बेले परवर्ती 2 दिन मध्य रातिर तापमात्रा राज्यर अनेक स्थान में 2 ରୁ 3 डिग्री जाए वृद्धि होबार संभावना थिबा सूचना दैछंती आंचलिक पानीपाग विभाग निर्देशक HR विश्वास। आउसपटे 24 ରୁ 26 घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। डिसेम्बर 24 ରୁ रातिर तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री बढ़िबो, फल शीत प्रकोप कमिवा नहीं पानीपाग विभाग कहउथबा बेले पुणी वर्षा लागि रही बोली कहूछे। तेबे पानीपाग विशेषज्ञ मतरे 24 ରୁ 28 जाए शीतर प्रकोप कमिबो। ओडिशा उपरे एक गुरुचाप बलय सृष्टि होइछे। 24 ରୁ 26 जाए घड़घड़ी सह प्रबल वर्षार संभावना रहिछे। तेबे 29 ରୁ पुणी तापमात्रा कमिबो बोली पानीपाग विशेषज्ञ कहछंती एवं पुणी नुआ वर्षरू शीत बढ़िबो, हाड़ थरिबो। तेबे एथिला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगको नुआ अपडेट पई हम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आ एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।